ଗୁଡ଼ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଡିଅର୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ମୁଁ ସୋନାଲି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ସୋନାଲିରେ। ତ ଆମେ ଯେମିତିକି ଆଫିନିଟିଓ ପ୍ରୋଟୋକୋଡେଟ୍ସ ଆମର କ୍ଲାସ୍ ଚାଲିଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ଅଲରେଡ଼ି ମୁଁ ହେମିକୋଡେଟ୍ସ ଆଉ ୟୁରୋକୋଡେଟ୍ସର ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିସାରିଛି। ତ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଆଫିନିଟି ଅଫ୍ ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍। ତ ବେସିକାଲି ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ତମ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍ରେ କହିଥିଲି, ଯେଉଁଟା ଆଫିନିଟି ଅଫ୍ ପ୍ରୋଟୋକୋଡେଟ୍ସରେ, ଯେ ବେସିକାଲି ଆମେ ପ୍ରୋଟୋକୋଡେଟ୍ସକୁ ତିନି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରିଛୁ, ଗୋଟେ ହେଉଛି ହେମିକୋଡେଟ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ୟୁରୋକୋଡେଟ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍। ତ ଯେଉଁମାନେ ବି ଆଜି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛ, ସେମାନେ ଦେଖି ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ଲାସ୍ର ଲିଙ୍କ୍ ମୁଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଦେଇଦେବି, ଯେଉଁଟା ଯେଉଁମାନେ କି SSB ଜୁଲୋଜି ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତ ଯାଇକି ସେଠି ସେମାନେ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟରେ ଟୋଟାଲ୍ ସେମାନେ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ପାଇଯିବେ। ତ ସେଥିରେ ମୁଁ ତୁମକୁ ଅଲରେଡ଼ି ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିସାରିଛି ଯେ ହେମିକୋଡେଟ୍ସର କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ କ'ଣ ଆଉ ତାକୁ ଆଫିନିଟିଜ୍ ବିଷୟରେ, ୟୁରୋକୋଡେଟ୍ର କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ ତା'ର ଆଫିନିଟି, ଏବଂ ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍ର ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା। ତ ତା ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁମାନେ ବି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛ, ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଥିଲେ ଲାଇକ୍ କରିବ ଆଉ ସେୟାର୍ କରିବ। ଏହା ଛଡ଼ା ମୁଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଯେଉଁଟା ମୋର ଏଇ ୟାର ଏଇ ଯେଉଁ ଭିଡ଼ିଓର ମୁଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଟୋଟାଲ BSCର ସବୁ କୋର୍ସ ମୁଁ ଯାହା ବି ପଢ଼େଇଛି ତାକୁ ମୁଁ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଦେବି, ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେବି, ତୁମମାନେ ଯାଇକି ସେଠାରେ ତୁମେ ରିଲେଟ୍ କରିକି ଦେଖିପାରିବ। କାହିଁକିନା SSB ଲେକ୍ଚରସିପ୍ ପାଇଁ BSC ବେସିକ୍ ନଲେଜ୍ ପାଇଁ BSC ଆଉ +2 ବହି ହେଉଛି ମୋର ଦେନ୍ ଇନଫ୍, ତାକୁ ଭଲକି ଫଲୋ କର। କାହିଁକିନା ତୁମ BSCର ଯାହା ସିଲାବସ୍ ଅଛି ଆଉ SSBରେ ମୁଁ ତ ସେଇଟା ହିଁ ସିଲାବସ୍ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ମୁଁ ତୁମକୁ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଅଲରେଡ଼ି ମୁଁ ତୁମକୁ କମ୍ପେୟାର କରିକି ଦେଖେଇ ବି ଦେଇଛି। ତା'ର ଭିଡ଼ିଓର ଲିଙ୍କ୍ ବି ତୁମେ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟରେ ପାଇଯିବ, SSB ଜୁଲୋଜି ଲେକ୍ଚରସିପ୍ରେ ତୁମ ଯେଉଁ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟ ଅଛି ସେଥିରେ ବି ତୁମେ ପାଇଯିବ। ତ ଆଜି ଦେଖ ଆମେ ଆଫିନିଟିଜ୍ ଅଫ୍ ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍ ଦେଖିବା। ତ ଟିକିଏ ଆମେ ପ୍ରିଭିୟସ୍ଲି ମନେ ପକାଉ, ମୁଁ କହିଥିଲି ହେମିକୋଡେଟ୍ସର ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇଥିଲେ କାହାକୁ, ଯେଉଁଟା ହେଉଛି ବାଲାନୋଗ୍ଲୋସସ୍କୁ ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହିସାବରେ ନେଇଥିଲୁ, ହେଲା ବାଲାନୋଗ୍ଲୋସସ୍। ସେମିତି ଆମେ ୟୁରୋକୋଡେଟ୍ସର କାହାକୁ ନେଇଥିଲେ, ଯେଉଁଟା ହେଉଛି ହାର୍ମୋନିଆକୁ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହିସାବରେ ନେଇଥିଲେ। ଏଠାରେ ଆମେ ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍ରେ ଆମ୍ଫିଅକ୍ସସ୍କୁ ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହିସାବରେ ନେବା। ତ ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ଲାସ୍ରେ ଏଇଟା ମଧ୍ୟ କହିଥିଲି ସେଫାଲୋ ମାନେ ହେଉଛି ହେଡ଼, ତ ହେଡ୍ ରିଜନ୍ରେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ତା'ର କୋଡେଡ଼୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଛି ବା ନୋଟୋକୋଡ୍ ପାଉଛୁ ତା ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା। ତ ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ତାକୁ ଏନିଲିଡ଼ା ସହିତ କମ୍ପେୟାର୍ କରିବା। ତା ପୂର୍ବରୁ ଦେଖ ଏଇଟା ଦେଖ ତୁମେ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଗୋଟେ ଦେଖିପାରୁଛ, ଏଇ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ଟା ହେଉଛି ତୁମର ଆମ୍ଫିଅକ୍ସସ୍ର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍। ତ ତୁମେ ଏଇଟା ଦେଖିପାରୁଛ ନିଜେ, ଦେଖ ତା ବଡ଼ିଟା କେଉଁ ପ୍ରକାର ଏଲଙ୍ଗେଟେଡ଼୍, ତା ବଡ଼ିଟା ଏଲଙ୍ଗେଟେଡ଼୍ ଟାଇପ୍ର ଅଛି, ଏବଂ ଏଲଙ୍ଗେଟେଡ଼୍ ହେଇକି ଦେଖ ତା ବଡ଼ିରେ ଏଇ ଜାଗା ଦେଖ ମସଲ୍ସ ରିଜନ୍ରେ ଏଇ ଜାଗା ଦେଖ ସେଗମେଣ୍ଟସ୍ ଟାଇପ୍ର ତୁମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉଛ, ହେଲା। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ତୁମର ଆମ୍ଫିଅକ୍ସସ୍ର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍। ତ ବେସିକାଲି ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ଏନିଲିଡ଼ା ସହିତ କମ୍ପେୟାର୍ କରିବା, ତ ପ୍ରଥମ ଜିନିଷ ଅଛି ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ହେଉଛନ୍ତି କ'ଣ ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ, ଯାହା ଯାହା ବି କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ ଦେଖୁଛ ସେଇ କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ସବୁ ଏନିଲିଡ଼ା ଆଉ ସେଫାଲୋକୋଡେଟ୍ର ସେମ୍ ଥିବ, ହେଲା। ଦୁଇଜଣ ଯାକ ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ, ତୁମେ ଜାଣିଛ ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲ ସିମେଟ୍ରିକାଲ ହେଉଛି କ'ଣ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଏକ୍ସିସ୍ରୁ, ଯେଉଁମାନେ ବି ବେସିକ୍ ଯଦି ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, ବେସିକ୍ ନଲେଜ୍ ଯଦି ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, +2 ବହିରେ ତୁମେ ଦେଖିବ ତୁମର କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍କୁ ଆମେ କେମିତି ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଛୁ ତା ବିଷୟରେ। ଯେତେବେଳେ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଏକ୍ସିସ୍ରୁ ଆମେ ଯଦି କୌଣସି ଅର୍ଗାନିଜିମ୍କୁ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରିଦେବା, ତାହେଲେ ସେଇଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ସମାନ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ ହେବ। ତ ବେସିକାଲି ସେଇ ଅନୁସାରେ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଇଏ ହେଉଛି ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ। ସିମେଟ୍ରିକାଲ ବି ଦୁଇ ପ୍ରକାର, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ, ହେଲା। ତ ବାୟୋଲାଟ୍ରାଲି ସିମେଟ୍ରିକାଲ ମାନେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ପଏଣ୍ଟରେ ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ଦୁଇ ଭାଗରେ କରିଦେବା, ବାୟ ମାନେ କ'ଣ ଦୁଇ ଭାଗରେ କରିଦେବା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଏକ୍ସିସ୍ ଦେଇକି, ତା'ହେଲେ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ ହୋଇଯିବ। ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟେଡ଼, ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟେଡ଼ ମାନେ କ'ଣ ଦେଖ ଏନିଲିଡ଼ା, ଏଇଟା ହେଉଛି ଏନିଲିଡ଼ାର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ବାଲାନୋଗ୍ଲୋସସ୍ର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍। ତ ଏନିଲିଡ଼ା ବଡ଼ିରେ ଏମିତି ସେଗମେଣ୍ଟ ସବୁ ଥାଏ, ତୁମେ ଜାଣିଛ। ତ ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟସ୍ ମାନେ କ'ଣ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ତା'ର ଇଣ୍ଟର୍ ଆଉ ଆଉଟର୍ ସେଗମେଣ୍ଟସ୍ ହିଁ ଥାଏ, ବା ଏମିତି ସବୁ ଏନିଲିଡ଼ାଟା କାହିଁକି ହେଇଛି, ଏନିଲିଡ଼ା ହେଉଛି ଏନୁଲି ଅର୍ ସେଗମେଣ୍ଟ ଲାଇକ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ପାଇଁ ତାକୁ ଏନିଲିଡ଼ା କୁହାଯାଏ, ଅର୍ ଏନୁଲି, ହେଲା, ତାକୁ ଆମେ ଏନୁଲି ବି କହୁ, ହେଲା। ତ ବେସିକାଲି ପ୍ରତ୍ୟେକ ସେଗମେଣ୍ଟସ୍ରେ ଯେଉଁ ଅର୍ଗାନ ଗୁଡ଼ିକ ରିପିଟେସନ୍ ହୋଇଥାଏ ତାକୁ ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟେସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଅର୍ଗାନ ଗୁଡ଼ିକ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ, ମନେକର ଏଇଠି ଯେଉଁ ଅର୍ଗାନ ହେଲା, ଏଇଠି ବି ସେଇ ଅର୍ଗାନ, ଏଇଠି ବି ସେଇ ଅର୍ଗାନ, ଅର୍ଥାତ୍ ଅର୍ଗାନ ମାନଙ୍କ ରିପିଟେସନ୍ ହୋଇଥାଏ, ତେଣୁ ତାକୁ ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟେସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତ ଏଠି ବି ମେଟାମେରିକାଲି ସେଗମେଣ୍ଟେଡ଼ ପ୍ରୋଟୋନେଫ୍ରିଡ଼ିଆ ୱିଥ୍ ସୋଲୋନୋସାଇଟ୍ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଅଛି,
तो दुई जनकर प्रोटोन एफिडी अछि आ ता सहित सोलेनोसाइट भी अछि वेल डेवलप्ड सीलम ता माने कोन एमान अछि ट्रू सीलम एमान को अछि ट्रू सीलम कोन आमे तमे नॉन कोटेड रे पढ़ीथिबो आ सीलोमेट स्वीडो सीलोमेट आउ सीलोमेट तो सीलोम माने कोन जिए मेजर डर्म लाग आमे जे हम तीनटा जर्म लेल अछि गोटे अछि एक्टोडर्म गोटे अछि मेजोडर्म आ गोटे अछि एंडोडर्म तो मेजोडर्म टा होची कोन आमर मिडिल लेयर एई मिडिल लेयर सहित लाइन है कि जेतेबेले सीलोम टा रहे ताको आमे ट्रू सीलोमेट बोली कहिथाउ तो जोटा कि एनलीडा पाखरे देखा जाए हैला ट्रू सीलोमेट देखा जाए तो एनिलेटर जमी ट्रू सीलम अच्छी सेमती तुम सेफालोकोडाटर भी ट्रू सीलम अच्छी ट्रू तो सीलम जदि किए पचारे सीलम हो कौन जी लाइन विथ मेजोडर्म है लाइन विथ मेजोडर्म जदि सीलम थी आम ट्रू सीलम जोटा कि हूँ कौन बेसिकली आम बॉडी कैविटी एवं आम जो गट कैविटी जोटा आम मिडिल पर्सनटा है सीलम थाए तापर देखो स्लो सर्कुलेटरी सिस्टम एमानकर दि जनकर स्लो सर्कुलेटरी सिस्टम देखा जाए फिल्टर फीडिंग मेथड तो फिल्टर फीडिंग मेथड माने कौन फिल्टर फीडिंग मेथड अर्थ होची जेकोनसी न्यूट्रिशन सब्सटेंसेस को ताको जेतेबेले से ग्रहण करे ग्रहण कला परे ता बॉडी भीतर कौन हुए जोटा नेसेसरी हैला बा दरकारी नेसेसरी सब्सटेंस को से एक्सेप्ट करे आ जोटा अननेसेसरी ताको से एक्सेप्ट करे ना एक कह फिल्टर फीडिंग मेथड हैला तो ये दुई जन को फिल्टर फीडिंग मेथड देखा जाए तो एते कैरेक्टरिस्टिक थिबा द्वारा मध्य एमान को काहे कि ऑब्जेक्शन करा गला जे माने दुई जन गोटी एनसेस्टर नहांती ता कारण हैला सेफालोकोडाटर मेटामेरिजिम केवल देखा जाए मायोटोम रे मायोटोम माने कौन मसल्स रीजन तार मेटामेरिजिम देखा जाए हैला जो सेगमेंटेशन होची बा मेटामेरिजिम सेगमेंटेशन होची केवल मसल्स एरिया रे ही तार देखा जाए बा मायोटोम एरिया रे देखा जाए किंतु एनिलिडा जदि देखिबो एटा होची एनिलिडा रो स्ट्रक्चर एनिलिडा रो थ्रू आउट द बॉडी हैला एडी तबे लिखि दियो इन एनिलिडा थ्रू आउट द बॉडी हैला तुम्हारा मेटामेरिकाली सेगमेंटेशन देखा जाए है थ्रू आउट द बॉडी मेटामेरिकाली सेगमेंटेशन देखा जाए कि सेफालोकोडाटर केवल मायोटोम बा मसल्स रीजन्स रे देखा जाए है सीलम इज एंटरोसिलिक इन सेफालोकोडाटा जदि आम सेफालोकोडाटर सीलम को देखा दु जन तो सिलोमेट दु जन एक सिलोम अच्छी किंतु यार सिलोमटा कौन है यार सिलोमटा एंटेरोसिलोमिक है अर्थात एंटेरो पर्सन ने तार सिलोमटा देखा जाए किंतु एनिलिडा रोज ट्रू सिलोमेट जोटा स्काइजो सिलोमिक बोली कहुए स्किजो सिलोमिक माने कौन स्किजो सिलोमिक माने जे कि तुम बेसिकली मेजोडर्म रीजन ने ही जोटा लाइनिंग है थाए स्किजो सिलोमिक बोली कहुए है फ्लोर अफ द ब्लड फ्लड अफ द ब्लड है इज अपोजिट इन डिरेक्शन ता माने कौन दुई जन को जो ब्लड फ्लो हेबार जो डिरेक्शन अच्छे दु जन को अपोजिट है अर्थात दु जन का अपोजिट डिरेक्शन ही ब्लड टाक फ्लो करती है नॉट एनी बेसिक कोडेड कैरेक्टर्स इन द एनिलिडा जोटा कि आम प्रिवियसली जानू जेहेतु सेफालोकोडाटर किसी कोडेड कैरेक्टर को भी आम आखि आगे रखीचु देखीचु किंतु एनिलिडा तो बिल्कुल कौन से कोडेड कैरेक्टर ना बेसिकाली तीन टा कैरेक्टरिस्टिक आखि आगे रखा जाए तुम जान जोटा हूँ डोर्साल नर्व कोड गोटे हूँ तुम फारेंजियल ग्लिसिड आ गोटे हूँ नोटोकोड ए तीन टाक जिनस कौनसीटा भी आम एनिलिडा पाखे देखा पाई तापर जब मोल्यूस्का को कंपेयर करवा तो बेसिकली दी जन को सिलियर मोड ऑफ फीडिंग आउ रेस्पिरेशन सिस्टम सिमिलर तो बेसिकली हमें दुटा जिनस को देखा गोटे हूँ फीडिंग मोड जोटा कि सिलियरी सिलिया द्वारा से माने बीटिंग करना जो खाद्यटा को ग्रहण करते सिलियरी मोड ऑफ फीडिंग आ गोटे रेस्पिरेशन दी जन को समान अच्छे किंतु ऑब्जेक्शन कौन है मोल्यूस्का बॉडी रे अनसेगमेंटेड बॉडी देखा जाए जो जगार कि सेफालोकोडाटर कौन हुए जोटा कि मसल्स रिजन में मायोटोम तार कौन होता है सेगमेंटेशन देखा जाए है जो लोकोमोशन को आम कंपेयर करवा तो बेसिकली मोल्यूस्कार ग्लाइंडिंग मुवमे
मुवमेंट ही थाए हैला ग्लाइंडिंग मुवमेंट माने कोनो से देखिबो गोटे गोटे कोनोसी गोटे माने एटा सब्सटेंस अछि से सब्सटेंस उपरे से गुरुंडी गुरुंडी के आगो को बढी थाए हैला बा पेट रे भरा दे आकु आकु से गुरुंडी गुरुंडी के जाई थाए हैला किंतु सेफालोकोडाटार कोन छै से स्विम करि थाए ठीक अछि से कोनोसी जगह रे अति गुरुंडी की जाए ना हैला तो एटा अछि तार लोकोमोशन लोकोमोटरी ऑर्गन भी एही प्रकार आमे देखुछु डिफरेंस अछि तापर जदि आमे तार एकाइनोडर्माटा सहित आमे जदि कंपेयर करिबा देख आसिमेट्रिकल बॉडी तापर देख एंटेरो सिलोमिक सिलम मेजोडर्म सिमिलर तो एटा होची तार कैरेक्टरिस्टिक नेक्स्ट होची सिमिलर ड्यू टू सेम हैबिटेट जदि आमे ताको देखिबा दि जणकर जे काहेकि सिमिलारिटी एमती आसला जेहेतु दि जणकर रहिबा जगह बा बासस्थान बा हैबिटेट सिमिलारिटी अछि सेइतिपे एमानको भितरे एतिकि मात्र ही सिमिलारिटीज देखा जाए हैला तो ताको आमे बेसी आउ ये नबा नै तापर आसला हेमिकोडाटा बर्तमान आमे प्रोटोकोडाट्स रो अंडर रे हेमिकोडाट अछि ता सहित कंपेयर करिबा तो देख हेमिकोडाट रे प्रथमे देख दुई जणकर फारेंजियल गिल स्लिट अछि एंट्रोसिलोस दि जण देख गिल स्लिट भी अछि गिल बार्स भी अच्छी फिल्टर फिडिंग दी जन कर ही देखा जाए तुम्हें हेमिकोडाटर भी सेम पड़ी थी एटी बोध रेस्पिरेसन मेकानिजम सामान आ गोनाड विदाउट गोनोडोट तो दीज एटा हो नुआ हो दु जनकर गोनाड भी अच्छी किंतु से गोनोडोट ना एत सब हवा व्यतीत एम भितर कि ऑब्जेक्शन देखागला कौन जोटा कि अच्छी हेमिकोडाटर अनसेगमेंटेड मसल्स हैला जोटा कि आम जोटा कि सेफालोकोडाटर आम सेगमेंटेड मसल देखा पाई कि हेमिकोडाटर अनसेगमेंटेड मसल्स अच्छे तर देख नर्भस सिस्टम इज नन कोडेड टाइप इन हेमिकोडेड तुम्हें निजे देखिथ हेमिकोडेड्स रो जोटा नन कोडेड्स हो दिजकर नर्भस सिस्टम पखापाखि सामान अच्छी है सेम टाइप रहा कितु सेफालोकोडाटर नन कोडेड टाइप रही गिल स्लिट डोर्साल इन पोजिशन इन सॉरी डोर्साल इन पोजिशन थोर डोर्सा लिखीदी डोर्साल इन पोजिशन बट इनकेस अफ सेफालो देख डोर्साल इन पोजिशन कहार हेमिकोडाटा है किंतु तुम सेफालोकोडाटा देख लैटेराल पोजिशन अच्छी तो देख यहीटा हूँ मेन इंपोर्टां आम जानूँ जो डोर्साल गिल स्लिट देखा मिल कि सेफालोकोडाटर लैटेराल पोजिशन थाए तुम गिल स्लिट तापर होम हेमिकोडाटा को जो देखा तार पोस्ट आनाल केनाल नाही आबसेंट किंतु सेफालोकोडाटर पोस्ट आनाल केनाल अच्छी तापर देखा यूरोकोडाटाटा जोटा प्रिवियसली जस्ट पढ़ीचे ता सहित बेसी सिमिलारिटीज देखा जाए कहीं दिजन जाक पाखापाखि सामान पाखापाखि सामान जेहेतु से पाखे बेसी सिमिलारिटीज देखा जाए कौन कौन सिलियरी फिल्डर फिडिंग तापर देख फारेंजियल गिल स्लिट एंडोस्टाइल पेरीफारेंजियाल बैंड एपी फारेंजियाल ग्रुप अच्छी आट्रियाल भेट केविटी जोटा हो हार्ट केविटी है दुजकर क्लीवेज और गैस्ट्रो गैस्ट्रोलेसन प्रोसेस भी सामान कहीं कनसीव करवा ठार मानने फ्यूजन होगा गैमेट फ्यूजन होगा आरंभ कर जायगोट तैयारी पर्यटन और जायगोट ठारु जो क्लीवेज स्टार्ट हुए से क्लीवेज ठार नहीं तार जो गैस्ट्रोलेसन पीरियड अच्छी संपूर्ण भाव में दुजन सामान प्रेजेन्स अफ नोटोकोड आ पोस्ट आनाल टेल दुजकर अच्छी है कि दुजकर अच्छी हेमिकोडाटर नाला कितु यूरोकोडाटर आफालोकोडाटर पोस्ट आनाल टेल अच्छी अच्छा एत सब सिमिलारिटीज थिबा सत्ते मधर कौन डिफरेन्सेस अच्छे यूरोकोडाटर आम सेगमेंटेसन देखा पाई अनसेगमेंटेड बॉडी इन यूरोकोडाट अच्छा नोटोकोड होलो नर्व कोड आउ प्रेजेंट ओनली लार्वल स्टेज ऑफ यूरोकोडाट तो यूरोकोडाटर नोटोकोड अच्छी सत नर्व कोड अच्छी मो सत किंतु आमे ताकू कौन है केवल तार लार्वल स्टेज रे देखा पाई जोटा कि आम प्रीवियस रे पढ़ीचु किंतु सेफालोकोडाटा को देखा गले एमानको थ्रू आउट द लाइफ है नर्व कोड भी अच्छी आमको नोटोकोड भी अच्छी अच्छा जदि आम देखा यूरोकोडेट केस रे टिके देख इनकेस अफ यूरोकोडेट लिवर मस्कुलर हार्ट प्रेजेंट किंतु नेफ्रिडिया आबसेंट आ तार ओपोजिट है बट इन सेफालोकोडाटा मस्कुलर हार्ट आबसेंट देख ये आबसेंट अच्छी किंतु नेफ्रिडिया प्रेजेंट अच्छी है दुटा को देख टे कंपेयर कर दि दुटा को कंपेयर करदे गोटे जिन पढ़ीदे आ गोटेटा को तार ओपोजिट मन रखिदेव है जो थी कि यूरोकोडाटार मस्कुलर हार्ट अच्छी लिवर अच्छी
किंतु नेफ्रिडिया नहीं किंतु सेफालोकोडाट रो नेफ्रिडिया अच्छी हैला। तो देखो यूरोकोडाट्स आर बाइसेक्सुअल आम प्रीवियस क्लास रे पढ़ी जो दुई जन जाक सॉरी यूरोकोडाट्स मतलब बाइसेक्सुअल अर्थात बोथ मेल आउ फीमेल रो सेक्स ऑर्गन अच्छी किंतु सेफालोकोडाट यूनिसेक्सुअल अर्थात सेमानकर कौन सेमानकर मेल सेक्स ऑर्गन अलग गोटे ऑर्गानिज्म पाखे थी आउ गोटे ऑर्गानिज्म पाखे तुम्हार फीमेल सेक्स ऑर्गन थी अर्थात एमकर मेल किंबा फीमेल अलग अलग सेक्स ऑर्गन थाए तेनाली यूनिसेक्सुआल आउ गोटे मेन कैरेक्टरिस्टिक है यूरोकोडाट्स जो आम प्रीवियस क्लास में पढ़ी से पाखे रिट्रोग्रेसिव मेटामोरफोसिस देखा जाए तुमको मुझे बुझे भी थी रिट्रोग्रेसिव मेटामोरफोसिस मान कौन से बुझे थी मुझे लार्वल स्टेज रे आडभांस ऑर्गन देखा जाए किंतु तांकर जो एडल्ट स्टेज रे सेमानको प्रिमिटिव टाइप ऑफ ऑर्गन देखा जाए कहीं ये जो आडभांस ऑर्गन गुड़ाक थाए बहुत मात्रा रिड्यूस हो जाए एवं रिड्यूस होना लॉस हो जाए एडल्ट स्टेज रे लॉस हो जाए है जेहेतु यहाँ रिड्यूस हुए कहीं जानचु मेटामोरफोसिस रे बेसिकली कौन होता है मेटामोरफोसिस रे बेसिकली ऑर्गन गुड़िक डेवलप होता है डेवलप होते आम प्रोग्रेसिव मेटामोरफोसिस किंतु यूरोकोडाटा गोटे एमती सफाइलम जहाँ अंडर में जितकी भी ऑर्गानिज्म अच्छा से रिट्रोग्रेसिव मेटामोरफोसिस देखा जाए अर्थात से ऑर्गन गुड़िक रिड्यूस हो जाए लार्वा स्टेज तो थी सत किंतु एडल्ट स्टेज रे सेटा कौन हो लॉस हो जो प्रीवियस क्लास रे बुझेगी तो एटा हूँ यूरोकोडाट्स देखा जाए किंतु सेफालोकोडाट एमती किसी भी देखा जाए ना एवं आम कोडेट्स अंडर को जीवा तो कोडेट्स अंडर सबुट प्रथम आम साइक्लोस्टोम देखा तो साइक्लोस्टोम कौन साइक्लोस्टोम हो प्रथम पीसेस अंडर फिश अंडर आम देखा जोटा जो प्रिमिटिव टाइप अफ फिश है तो जेहेतु मैंने प्रिमिटिव टाइप अफ फिश या सहित आम प्रथम कंपेयर करवा तो देख एलंगेटेड बॉडी स्लेंडर फिश लाइक बॉडी माउथ सराउंडेड बाय ओराल हुड गार्डेड बाय भलम भलम मानने कौन जमीक आम अपर लिप अच्छे से अपर साइड रे गार्ड करता है भेलम है देख फायरिंग्स हैविंग एंडोस्टाइल एंड गिल स्लिट है इतक लार्वल स्टेज रे सेम कैरेक्टरिस्टिक अच्छी एडो स्टेज देख दुईजन जाक हूँ मायोटम अर्थात मसल डिविजन अच्छी मस्कुलार डिविजन अच्छी अर्थात आम देखिए बॉडी रे मस्कुलार डिविजन अच्छी है पोस्ट एनाल केनाल दुईजन थाए है तो यहाँ रहा तुम एडो स्टेज रे अच्छा अदर वर्टिब्रेट सहित टी कंपेयर करदे कौन सब प्रथम अदर वर्टिब्रेट्स हो जोटा कह तुम नेक्स्ट है कौन यहाँ पीसेस प्रिमिटिव पीसेस होला तापर तुम पीसेस हौ तापर तुम आम्फीबियन कौन रेप्टाइल्स एप्स आउ मामल एम सहित आम कंपेयर कले देखा जे मेटामेरिकाली आरेंज मायोटम अर्थात एम मसल्स तुम डिविजन सेगमेंटेशन देखा जाए ट्रू सिलम विथ मेजोडर्मल लाइनिंग अर्थात ट्रू सिलम कहार थाए जहाँ जी कि मेजोडर्म सहित लाइन होली तो यू ट्रू सिलम मेजोडर्मल लाइनिंग देखा जाए पोस्ट एनाल केनाल देखा जाए मिडगट डायबेटिकुलम है जोड़ा हूँ तुम कौन मिडगट डायबेटिकुलम कहार अच्छे सेफालोकोडाटार है यदि आम कंपेयर करवा ताले वर्टिब्रेट्स लिभर सहित सामान है मन रखी तो पचारिपे जे वर्टिब्रेट्स लिभर इज कंपेयर विथ ह्विच ऑर्गन ऑफ सेफालोकोडाट जोटा हो मिडगट ऑफ डायबेटिकुलम है ब्लड भेसेल हूँ सिमिलर दिजन अच्छा ये सब सिमिलारिटी थी कौन टा ऑब्जेक्शन करागला जोटा कि आम देखिपर सेफालोकोडाटा क्षेत्र में देखुची सेफालोकोडाटा क्षेत्र देख लैक ऑफ हेड अर्थात से मानकर तुम्हें डिस्टिंग हेड पाइब ना सेफालोकोडाटर पेयर ऑफ लिम स्कल आबसेंट है क्रानियम तमें क्रानियम तक आबसेंट अच्छी वर्टिब्रल कॉलम ना मस्कुलर हार्ट ना आरबीसी आबसेंट सेन्स ऑर्गन आबसेंट नेफ्रिडियम आबसेंट आउ गोनाड्स आबसेंट एटा सब सेफालोकोडाटा पाखे आबसेंट अच्छी कितु यार विपरीत कौन वर्टिब्रेट्स पाखे ये सब प्रेजेंट अच्छी वर्टिब्रेट पाखे ये सब कौन अच्छी प्रेजेंट अच्छी है तेणु एटा हूँ सब बड़ तार कंपेरिजन बर्तमान आम देखा एम सिस्टमेटिक पोजिशन प्रथम उइली 1899 सी कौन कले प्रथम कौन कले कोडेट्स अंडर को प्लेस करदे कौन सेफालोकोडाटा को है से प्लेस करदे कोडेट्स अंडर कितु गांगस्टान आउ बारिल
ଯେଉଁଟା ଗାଙ୍ଗଷ୍ଟନ୍ ଆସିଲେ 1928 ଆଉ ତାପରେ ଆସିଲେ ବେରିଙ୍ଗ ହେଲା 1958 ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ମିଶି କ'ଣ କହିଲେ ସେଫାଲୋକୋଡ଼ା ଡେଭଲପ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ଆସିଡ଼ିଆନ୍ ଲାର୍ଭା ହେଲା ସେ ଆସିଡ଼ିଆନ୍ ଲାର୍ଭା କାହାର ଥିଲା ୟୁରୋକୋଡ଼େଟ୍ସର ହେଲା ୟୁରୋକୋଡ଼େଟ୍ସର ଆସିଡ଼ିଆନ୍ ଲାର୍ଭାରୁ ଆସିଛି ବଟ୍ ଫେଲ୍ ଟୁ ମେଟାମୋର୍ଫୋସିସ୍ କିନ୍ତୁ ସେ ମେଟାମୋର୍ଫୋସିସ୍ ସରି ଏଇଟା ମୁଁ ଟିକେ କହିଲି ସେ ଆସିଡ଼ିଆନ୍ ଲାର୍ଭାରୁ ତ ଆସିଛି କିନ୍ତୁ ସେ ମେଟାମର୍ଫୋସିସ୍ କରିପାରେ ନାହିଁ ତେଣୁ ଯଦି ମେଟାମର୍ଫୋସିସ୍ କରିଥାନ୍ତା ତାହେଲେ ତା ଅର୍ଗାନ୍ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଥିଲେ ସେ ଭର୍ଟିବ୍ରେଟ୍ ଅଣ୍ଡର୍କୁ ଯାଇଥାନ୍ତା ଯେହେତୁ ତା'ର ମେଟାମର୍ଫୋସିସ୍ ନାହିଁ ସେ ଆଉ ଅର୍ଗାନ୍ ତା'ର ଡେଭଲପ୍ ହୋଇନାହିଁ ସେ ଭର୍ଟିବ୍ରେଟ୍ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଯାଇପାରିବ ନାହିଁ ବଟ୍ ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ କ୍ରାନିୟମ୍ ସ୍କଲ୍ ଭର୍ଟିବ୍ରାର କଲମ୍ ସେସ୍ ଅର୍ଗାନ୍ ହେଲା ସେନ୍ସ ଅର୍ଗାନ୍ ନଟ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ଟୁ କୋଡ଼େଟ୍ସ ତେଣୁ ଆମେ କହିପାରିବା ଏଇସବୁ ମେନ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ ଯେଉଁଟାକି କୋଡ଼େଟ୍ସର ଅଛି ସେଇଟା ନଥିବାରୁ ଆମେ ତାକୁ ଭର୍ଟିବ୍ରେଟ୍ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ବା କୋଡ଼େଟ୍ସ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ତାକୁ ଦେଇପାରିବା ନାହିଁ ତେଣୁ ଆମେ ଏଠି ଗୋଟେ କନ୍କ୍ଲୁଜନ୍ରେ ପହଞ୍ଚିଲେ କ'ଣ ଯେ ତିନିଟାକୁ ଆମେ କମ୍ପେୟାର୍ କଲେ ଯେ ପ୍ରିମିଟିଭ୍ କୋଡ଼େଟ୍ସ କ'ଣ ଏମାନେ ଯେତିକି ବି ହେଉଛି ଆମେ ଯେତିକି ବି ପଢ଼ିଲେ ସବୁ ହେଉଛି ପ୍ରିମିଟିଭ୍ କୋଡ଼େଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକୋଡ଼େଟ୍ ମାନେ କ'ଣ ପ୍ରୋଟୋକୋଡ଼େଟ୍ ମାନେ ହେଉଛି ପ୍ରିମିଟିଭ୍ କୋଡ଼େଟ୍ସ ଏମାନେ ବଟ୍ କ୍ୟାନ୍ ନଟ୍ ବି ଇନକ୍ଲୁଡେଡ଼୍ ଅଣ୍ଡର୍ ଭର୍ଟିବ୍ରେଟ୍ସ ତାକୁ ଆମେ ଭର୍ଟିବ୍ରେଟ୍ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଦେଇପାରିବାନି କେବଳ ତାକୁ ପ୍ରିମିଟିଭ୍ କୋଡ଼େଟ୍ସରେ ଦେଇପାରିବା ତ ଏଥିସହିତ ତୁମର ଯେଉଁଟା ଆମର ଆଫିନିଟି ଓ ପ୍ରୋଟୋକୋଡ଼େଟ୍ ଥିଲା ଟୋଟାଲି ତିନିଟାକ କ୍ଲାସ୍ରେ ମୁଁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିଦେଲି ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ SSBର ଗୋଟେ ନୂଆ ଚାପ୍ଟରଟେ ଆଣିବି ଆଶା କରୁଛି ତୁମକୁ ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଆସିଥିବ ଯଦି କିଛି ତୁମର ସଜେସନ୍ ଅଛି ତାହେଲେ ପଜିଟିଭ୍ ୱେରେ ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଜଣାଇଦେବ ଦେଖ ମୁଁ ଯେହେତୁ ମୁଁ ମୋ ପାଖରେ ଏତେ ଟାଇମ୍ ନାହିଁ ମୁଁ ତୁମକୁ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଟର୍ନ ନୋଟ୍ସ ଡାଇରେକ୍ଟ ଦେଉଛି ତୁମକୁ ଯଦି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିବ ତାହେଲେ ମୋତେ କହିବ ଆଉ ଯଦି କିଛି ଡାଉଟ୍ ଥିବ ତାକୁ ବି ତୁମେ କ୍ଲିଅର୍ କରିବ ଏତିକିରେ କହିକି ମୁଁ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ମୁଁ ଶେଷ କରୁଛି ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ